कहीं भी रहो और छींक आए तो रोकने की गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि इंग्लैंड के एक आदमी ने छींक रोकने की कोशिश की तो उसे लगा कि गले में कुछ फटा और तेज दर्द होने लगा और उसका गला सूज गया था। हॉस्पिटल ले जाया गया तो एक्सरे में पता चला कि छींक रोकने की वजह से श्वास नली की कोशिकाएं फट गई थी। पर सवाल ये है कि ऐसा हुआ क्यों? तो देखो, हमारे नाक में म्यूकस झिल्ली होती है जिसमें कोई भी धूल कण या गलत सुगंध डिटेक्ट होती है तो वो दिमाग को सिग्नल देता है कि भाई कुछ गड़बड़ है। तो दिमाग हमारे फेफड़े को सिग्नल देता है कि लगाओ जोड़ और निकालो सारी गंदगी बाहर। तो अब फेफड़ा अपना काम शुरू करता है और 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवा को बाहर फेंकता है और होता है ये। तो अब बताओ, इसको रोकोगे तो फटेगी नहीं नसें?